ये देखो एक बार साउंड आया ना यहाँ पे, खड़ा चक्कर के जोर से। बंद करो ये गाड़ी। ये आया ना साउंड यहाँ लास्ट में खड़ा चक्कर का, जब गाड़ी स्टार्ट होने के बाद ना एकदम लास्ट में, मतलब एक पीक पॉइंट आता है ना, उसमें गाड़ी स्टार्ट हो जाती है, उसमें आता है। बंद करो जी। ये देखो जी, ये साउंड आता है, ठीक है। साउंड आता है, ये आता है मेनली फ्लाई व्हील से। इसको हम करेंगे मॉडिफाई, किस तरीके से करेंगे ये आपको इस वीडियो में बताएंगे। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं श्याम सिंह, मंडी हिमाचल से। हमारे पास गाड़ी आई है जीप कंपस 4x4। इंजन इसके अंदर मल्टीजेट आता है, फिएट का इंजन। इस गाड़ी में एक प्रॉब्लम आती है, काफ़ी ज़्यादा ऑनर इस प्रॉब्लम से परेशान है। एक तो इस गाड़ी का जो क्लच है वो हार्ड हो जाता है। नंबर 2, जब हम गाड़ी को सुबह स्टार्ट करते हैं या फिर कभी भी स्टार्ट करते हैं ना, स्टार्ट करने के बाद एक खड़चक का साउंड आता है बड़ी ज़ोर से। तो ये प्रॉब्लम अक्सर इन गाड़ियों में काफ़ी ज़्यादा आती है BS4 के अंदर। तो इस टॉपिक के ऊपर हम आज बात करेंगे, इस प्रॉब्लम को हम किस तरीके से रिजॉल्व करते हैं और ये आवाज़ किस तरीके से और कहाँ और किस पार्ट से आती है। तो सबसे पहले आपको मैं आवाज़ गाड़ी की सुनाने वाला हूँ और इसके अंदर जो हमने डायग्नोस किया वो भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको गाड़ी का किलोमीटर और गाड़ी की आवाज़ जो आती है ना और गाड़ी की स्टार्टिंग वो दिखाते हैं। गाड़ी चली है भाई 88,822 किलोमीटर। गाड़ी के कैबिन के अंदर आया हूँ मैं। गाड़ी है भाई 4 व्हील ड्राइव, मैनुअल ट्रांसमिशन, 6 स्पीड गियरबॉक्स है। सबसे पहले करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। गाड़ी होगी हाफ सेल्फ स्टार्ट और गाड़ी के अंदर कोई भी वार्निंग लैंप नहीं है। ओके, हैंड ब्रेक का आ रहा है, एक एयर बैग का आ रहा है, एक सीट बेल्ट का आ रहा है, ठीक है। बाकी इंजन से रिलेटेड कोई भी माल फंक्शन इसके अंदर नहीं है, ठीक है जी। अब मैं गाड़ी को एक बार फिर से करता हूँ बंद। गाड़ी होगी स्टार्ट। अब ये जो साउंड आता है ना, ये सुनाता हूँ आपको बाहर से मैं। और दूसरी प्रॉब्लम जो है, गाड़ी का जो क्लच है ना वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो चुका है। ये देखो जी, ये इस क्लच को हमारे को रिप्लेस करना पड़ेगा। ये देखो जी, ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो चुका है। अब कैमरे के अंदर तो दिखता नहीं भाई हार्ड, लेकिन मैं महसूस कर रहा हूँ, मेरे को पता है, ठीक है। अब एक बार जो साउंड है ना वो सुनते हैं बाहर से। हाँ जी फोरमैन जी, लगाओ सेल्फ लगाओ। ये देखो एक बार साउंड आया ना यहाँ पे, खड़ा चक्कर के जोर से। बंद करो ये गाड़ी, करो स्टार्ट। ये आया ना साउंड यहाँ लास्ट में खड़ा चक्कर का, जब गाड़ी स्टार्ट होने के बाद ना एकदम लास्ट में, मतलब एक पीक पॉइंट आता है ना, उसमें गाड़ी स्टार्ट हो जाती है, उसमें आता है। बंद करो जी। थोड़ा पीछे से बेटा, आप सुनाओ जी। ये बंद, स्टार्ट। ये देखो जी, ये साउंड आता है, ठीक है। तो ये जो साउंड आता है ये आता है मेनली फ्लाई व्हील से। इसको हम करेंगे मॉडिफाई, किस तरीके से करेंगे ये आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो इसके लिए हमारे को इसका ट्रांसमिशन खोलना पड़ेगा और क्लच प्लेट तो हमने चेंज करनी है, क्योंकि इसका क्लच जो है हार्ड हो चुका है काफ़ी। वो होगा क्लच से रिजॉल्व। हम इसका क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट, क्लच बेरिंग चेंज कर देंगे। लेकिन जो आवाज़ आ रही है ये आ रही है मेनली फ्लाई व्हील से, ठीक है। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, बड़े बंदे परेशान होते हैं, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है भी बंदे जो है क्लच प्लेट नहीं डाल देते हैं इसी मॉडल की, और प्रेशर प्लेट भी इसी मॉडल की डालते हैं, बेरिंग इसी मॉडल की डालते हैं। ये डालना सही है, लेकिन जब गाड़ी में इस तरीके से आवाज़ आएगी, क्लच प्लेट डालने के बाद, बेरिंग डालने के बाद, ये आवाज़ भाई ख़त्म नहीं होएगी। तो आपको क्या करना पड़ेगा और किस गाड़ी का सामान इसके अंदर डालना पड़ेगा जिससे आपकी ये प्रॉब्लम रिजॉल्व होगी, वो आपको बताऊँगा। तो करते हैं गाड़ी को लिफ्ट और यहाँ से फिटिंग फूटिंग खोलना इसकी शुरू करते हैं। फोरमैन चला दो शीशा। ये इसका इंजन कंपार्टमेंट दिखाओ भाई। ये आता है भाई फिएट 2 लीटर मल्टीजेट इंजन। ओके, ये देख लो जी, सारा स्ट्रक्चर भाई सेम है। GTD इंजन आता था फिएट का, उसके ऊपर ये इंजन सारा बेस्ड है भाई, बिल्कुल कम्प्लीटली। जो फिएट पालियो वगैरह में इंजन आता था, सियाना में इंजन आता था ना, तो उसके ऊपर सारा इंजन ये बेस है। गाड़ी लिफ्ट की हुई है, ऊपर की फिटिंग तो खोली हुई है, बाकी नीचे खोलने के लिए देखो इसकी जो चैसी फ्रेम होती है ये हमने निकाल दी सारी। और ये इसके व्हील पड़े हुए हैं, कुछ और पार्ट पड़े हुए हैं, कवर कुवर यहाँ पड़े हुए हैं जी। यहाँ पे निकाल रहे हैं इसका ट्रांसमिशन ऑयल, मैनुअल ट्रांसमिशन गेयर ऑयल जिसको बोलते हैं हम। और इस साइड से भी हमने इसकी जो फिटिंग है सारी खोल दी है।
स्टीयरिंग असेंबली हमने ऊपर लटका रखी है। और अभी यहाँ से इसका सलेंसर खोल रहे हैं, क्योंकि इसका जो यूनिट लगा हुआ है 4x4 का, ये हमारे को खोलना है। और इसी के साथ होती है भाई ड्राइव शाफ्ट, आगे की टैच इधर वाली साइड जो हमने खोल दिया है, और लेफ्ट साइड की लगी हुई है। और ये इसको हम बोल सकते हैं ट्रांसफ़र बॉक्स बोल सकते हैं, या 4x4 का गेयर बोल सकते हैं। ये लगा होता है अपने गेयर बॉक्स के साथ ही, ठीक है। यहाँ से जो ड्राइव है ये जाती है पीछे वाली साइड, ये जा रही है इसकी प्रोपेलर शाफ्ट, ये इसका सेंटर बेयरिंग है यहाँ पे। वो देखो ये जा रही है पीछे वाली साइड को ड्राइव इसकी। तो इसका भी जो गेयर हल होता है वो भी हमारे को खोलना पड़ेगा यहाँ से। ये इसका ड्रेन नट होता है, देखो यहाँ पे ये लगा है ना, और इसकी मोटर है जो इसको एंगेज कर देती है। हम अंदर से सिंपल बटन दबाते ना, और यहाँ से देखो जी इसका फिलर प्लग भी लगा हुआ है, देखो इधर से। इसी तरीके से भाई ये पूरा सिस्टम लगा होता है। ये सारा कंप्लीट सिस्टम हमारे को यहाँ से रिमूव करना है। ये पूरा ट्रांसमिशन इसका बाहर निकलेगा, उसके अंदर रहेगा भाई इसका फ्लाई व्हील, क्लच बेयरिंग, पूरा कम्प्लीटली सेट जो। और एक और टास्क होता है भाई इसकी शाफ्ट खोलने के लिए, क्योंकि इसके अंदर भाई कोई नट बोल्ट वगैरह लगा नहीं होता, सिर्फ इसमें कमाल होता है लॉक का। बाकी ये इसका सेंटर बेयरिंग होता है, देखो जी यहाँ पे लग गया। बाकी शाफ्ट आप खोलोगे आपको समझ नहीं आएगा था, तो इसकी शाफ्ट खोलने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। ये देखो जी यहाँ पे भी देखो कुछ आइटम लगी है खोलने के लिए, लेकिन ये जो लॉक खुलता है इसका बिल्कुल आराम से खुल जाता है, और आराम से इसकी जो शाफ्ट है पूरी बाहर आती है। ये देखो जी ये जो लॉक लगा ना, देखो यहाँ पे, इसको आपने लॉक प्लास से खोलना है इस तरीके से। ये देखो जी जैसे एक्सल के अंदर लगा होता है, तो ईजिली ये जो है शाफ्ट आराम से बाहर आ जाती है। और 2 नट यहाँ सेंटर में खोल लो, और पीछे भी सेम लॉक लगा होता है। चलो जी चलो हिला लो आई शाबाश। 1 मिनट जी, ये भाई इसका डिफरेंशियल, इसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं फोरमैन जी, गुच्छा बोले, हाँ ट्रांसफर गेयर बॉक्स। रख दो साइड रख दो। और इसके अंदर ना एक वैक्यूम पाइप लगी होती है, देखो जी ये वाली, इसका भी ध्यान रखना, कई बार खोलते ना भाई ये टूट जाती है। ओके, अब जो है मेन फिटिंग खुलेगी गेयर बॉक्स की। इतना तो भाई तामझाम सिर्फ इतने खोलने के लिए हुआ है। अब जो इसका गियर बॉक्स है, इसके नट हाउसिंग के, ये स्टार्टिंग मोटर यहाँ पे लगी है, और इस जगह इसकी फ़िल्टर बॉडी होती है, ऑयल फ़िल्टर बॉडी। कूलर भी लगाता है, ऑयल फ़िल्टर की लोकेशन यहाँ पे लगी होती है, डैम्पर पुली, चैम्बर, ठीक है जी। अब इसकी जो फिटिंग खुलेगी गियर की, ये देखो जी। अब जैसे नॉर्मल गियर बॉक्स होता है ना गाड़ी का, अब उस कंडीशन में गाड़ी आ चुकी है, तो ये सिस्टम हमारे को सारा खोलना पड़ेगा। देखो ले आओ जी, ले आओ, आराम से पूरा ट्रांसमिशन, ऐश शाबाश, आराम से। ये है भाई इसका गियर बॉक्स, रख दो नीचे। हल्का ही है बोल मुझे ना, बढ़िया हल्का है। ये देखो जी, ये है इसका क्लच सेट, ओके। और ये इसका फ्लाई व्हील। फॉर्मन जी 1 मिनट लाना जरा, आप हिलाओ वाला फॉर्मन जी अंदर बाहर। ये देखो जी, ठीक है। खोलो इसका सेट, खोलो पहले तो, बताओ जल्दी। दोनों खोल दे बेटा। ये देखो जी इसका सेट पूरा दिखाओ, ओके। ये इसका है भाई क्लच सेट, और ये इसकी प्रेशर ब्रेड, और ये इसका भाई फ्लाई व्हील आता है इसके अंदर लक कंपनी का। ये देख लो जी, ओके। खोलो जी फ्लाई व्हील, खोलो इसका, दबा जल्दी। अब देखो हमने इसका फ्लाई व्हील खोल दिया हुआ है, ये क्लच सेट पड़ा हुआ है, बेरिंग अभी खोल रहे हैं, ठीक है। अब बेटा पास में, अभी हमने थोड़ा डिटेल में समझना है। इसका जो फ्लाई व्हील आता है LU के लक कंपनी का फ्लाई व्हील आता है। मैं इस कंपनी की बुराई नहीं करूँगा, लग्जरी जितनी भी गाड़ी आती है सब सेगमेंट में लक का ही ब्रांड आता है, लेकिन इस गाड़ी में जो प्रॉब्लम आती है उस फ्लाई व्हील के अंदर आती है। जब हम गाड़ी सुबह स्टार्ट करते हैं, कभी भी स्टार्ट करते हैं ना, तो इसके अंदर एक आवाज़ आती है खड़क की, ज़ोर से, वो आती है फ्लाई व्हील से। अब ये है पुराना मॉडल, इसके बाद अपडेट मॉडल आया हुआ, जो BS6 गाड़ी आई है अपनी, टाटा हैरियर, टाटा सफारी आई है, कंपास भी आई होगी। तो उसके अंदर ये सेट जो है ना पूरा लक का लगाया, अपना सॉरी वैल्यू का लगाया हुआ है। ये जो क्लच सेट है ये आती है वैल्यू की, देखो ये दिखाओ इधर, ये देखो वैल्यू। और ये जो मैन्युफैक्चर हुई है देखो 31/7/2016 को मैन्युफैक्चर हुई है, और 17 मॉडल ये गाड़ी है, ठीक है। अब क्या होता है देखो, अब इसी कंपनी की क्लच सेट डालेंगे इसके अंदर, हमारा जो क्लच प्रेशर है, अपना जो क्लच हम प्रेस करेंगे, क्लच हार्ड है, वो चीज़ तो ठीक हो जाएगी, वो चीज़ होएगी ठीक अपनी इसी से प्रेशर प्लेट से, ठीक है, ओके। और ये देखो क्लच सेट, अभी हम इसको डेड नहीं बोलते, अभी इसके अंदर जान है।
लेकिन क्लच हार्ड होने की वजह से जो है कस्टमर इसको चेंज करा रहा है। तो इसके अंदर हम डालेंगे न्यू मॉडल का सेट। ये इसका न्यू मॉडल का सेट है। अब सबसे पहले चलते हैं फ्लाई व्हील की तरफ। इधर आओ बेटा। अब ये जो फ्लाई व्हील है इसकी कीमत देख लो पहले, बंदे देखेंगे भी कीमत क्या होती है। इसकी कीमत है देखो 24,433 रुपये। ये वैल्यू कंपनी का है, ठीक है जी। और ये इसका भाई पर्चा पुर्चा, ये भाई आफ्टर मार्केट आता है। आइटम भाई भारी काफ़ी ज़्यादा है। ओके, अनबॉक्सिंग कर रहे हैं हम इसकी। ये देखो जी, दिखाओ बेटा दिखाओ। ये भाई इसका फ्लाई व्हील न्यू मॉडल का, बात समझ रहे ना। ये देखो जी, मेनली जो भाई प्रॉब्लम आती है वो कहाँ से आती है आपको वो भी बताता हूँ मैं। जब हम गाड़ी को स्टार्ट करते ना, ये चीज़ तो हर फ्लाई व्हील के अंदर होती है। ये वाला देखो, ये इसके अंदर भी ठीक है। गाड़ी जब हम चलाते हैं, गाड़ी उठाते हैं, धड़क नहीं रही है ना, गाड़ी शेक कर रही है। लेकिन गाड़ी जब स्टार्ट करते हैं ना, एकदम इसके अंदर आवाज़ आती है खड़क खड़क, वो होता है इस तरीके से। देखो ये काम रहा ना, देखो फ्लाई व्हील अंदर बाहर। इसका जो सेंटर का जो बुश होता है ना, यहाँ पे देखो ये वाला बुश, ये आवाज़ आती है इस तरीके से यहाँ से। बात समझ रहे। अब इसके अंदर ये चीज़ ख़त्म कर दी है, देखो इसको मॉडिफाई कर दिया देखो फ्लाई व्हील को। ओके, अब इसके अंदर क्या होता है, जो बोल्ट आते हैं फ्लाई व्हील के आते हैं छोटे, अब इसके अंदर बोल्ट आएंगे भाई बड़े अलग तरीके के। देखो ये देखो जी, ये पूरा सेट आता है कंप्लीट। ये देखो जी, इसके अंदर लॉक भी अपने आप हो जाते हैं। एक बार हम इसको कसेंगे ना तो ये बिल्कुल बढ़िया वाले लॉक हो जाएंगे। इस तरीके से इसके अंदर बोल्ट लगते हैं और इसका जो सेट है वो होता है अलग सा। ये फ़र्क होता है, तभी मैं बोल रहा हूँ जिस भी किसी भाई ने अगर मॉडिफाई करना है, मैंने आपको बता दिया। देखो जी, ये है भाई फ्लाई व्हील का पार्ट नंबर, MRP आपको क्लियर कर दिया मैंने। अब इसके अंदर जो क्लच सेट लगेगा, लो फोरमैन जी आपका गिफ्ट। ओके, अभी देखो ये क्लच सेट है इसका। ये देखो जी, ये क्लच सेट भाई इससे डिफरेंट है। देखो बात समझ रहे। अब ये जो क्लच सेट है ये इसके अंदर नहीं लगेगा। ये देखो जी, ये हो गया बड़ा। अब ये क्लच सेट इसका छोटा है, तो ये लगेगा इस सेट के अंदर ही। यहाँ पे यहाँ आ गया पूरा। अब लगाते हैं इसका प्रेशर प्लेट। हाइट में भाई भारी हैं, जो लगाते लगाते आंतड़ी खींचती हैं। ये देखो जी, बात समझ रहे ना। ये इसकी प्रेशर प्लेट, ये हो गया भाई पूरा कंप्लीट सेट। अब इसका क्लच प्लेट का रेट देख लेते हैं और पार्ट नंबर आपको ये भी दिखा देता हूँ, क्योंकि इसका भी भाई कन्फ्यूज़न रहेगा। ले आओ भाई दिखा दो। ये 18,115 रुपये इसका MRP है। ये इसका पार्ट नंबर है। ओके, और ये इसका क्लच बेरिंग है। 4,045 रुपये कीमत इसकी है, प्लस लेबर। ये कॉस्टिंग बैठ जाती है गाड़ी के अंदर। बाकी गेयर ऑयल, डिफरेंशियल ऑयल, हिस्से का तेल, मतलब रख लो 50-55 हज़ार रुपये खर्चा इस गाड़ी का क्लच का बैठ जाता है। ओके, तो जिस बाइक की गाड़ी के अंदर ये दिक्कत आती है, आपको इस मॉडल का सेट आप डाल सकते हैं, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। अब इसको करेंगे हम फिट करने के बाद आपको गाड़ी के अंदर साउंड और फिटिंग। देखो जी, ऊपर दिखा बेटा, आजा यहाँ देखो जी, इतनी ये गाड़ी खोलनी पड़ती है। अभी देखो यहाँ पे सारी बढ़िया करके सफाई करेंगे हम। इधर से बिल्कुल ओके रिपोर्ट। यहाँ दिखाओ जी, अभी देखो यहाँ पे लगी है सफाई इसकी। आजा बेटा पास में आ जाओ। यहाँ देखो जी, अभी इसकी क्लीनिंग कर रहे हैं अंदर से। सारा गंद फंद सारा बाहर निकालेंगे, क्योंकि यही डस्ट पार्टिकल जो है ना नए क्लच सेट के अंदर घुसेंगे और उसको भी ख़राब करेंगे। ठीक है, चलिए भाई फिटिंग। इसके अंदर 2 डावल लगी होती है आमने सामने। इसके अंदर वैसे एक ही डावल लगी होती है क्रैंक के अंदर, लेकिन डावल तो डावल अपनी जगह ठीक है, लेकिन इसके जो सुराख होते हैं ना ये अपनी ही जगह मैच करते हैं। जैसे और गाड़ियों में होता है ना, लोगान वगैरह डस्टर वगैरह में होता है, उसी तरीके से इसके जो सुराख है अपनी ही जगह मैच करेंगे। बाकी बिल्कुल फ्लाई व्हील देखो फिट हो गया है। बोल्ट इसके साथ में आए थे, मैंने आपको बताया था। और ये इसका क्लच प्रेशर देखो, इसके ऊपर भाई लिखा होता है, मैं आपको बता देता हूँ। अब कई बार ऐसा होता है, जैसे हमने काम किया ये साइड मिट जाती है, तो ये जो मोटी कॉलर जो है ये आएगी भाई बाहर को। और यहाँ देखो जी, यहाँ लिखा है मेड बाय वैल्यू, पार्ट नंबर। और यहाँ देखो जी नीचे लिखा है साइड में GB साइड, मतलब गियर बॉक्स वाली साइड। ओके, तो ये आएगी गियर बॉक्स वाली साइड। अब आप देख लो इस तरीके से, मतलब ये आएगी बाहर को इस तरीके से।
ये जो मोटी कॉलर है ये आएगी फ्लाई व्हील वाली साइड को, अंदर को घुसेगी फ्लाई व्हील के, ठीक है। तो इस तरीके से जो है सेट इसका तैयार हो जाएगा। देखो ये चीज़ें भाई मैं आपको तब दिखा रहा हूँ, कई बार कन्फ्यूजन हो जाता है, अभी लगाएं तो लगाएं किधर को लगाएं। इस तरीके से आप लगा सकते हैं। जो मोटी कॉलर है ये अंदर को आएगी। कई बार ऐसा होता है भी सेट में ये चीज़ें मिट जाती हैं, हम खोलते किसी और कारण से, मान लो मेन सील बदलनी है तो मेन सील के चक्कर में खोलनी पड़ेगा, कई बार डस्ट से मिट जाता है, ठीक है जी। तो ऐसे ऐसे चांस हो जाते हैं, तो ये होएगा इस तरीके से फिट। ओके जी भाई, फिटिंग कर दी गियर की, एक्सल उक्सल लग गए। यहाँ पे देखो लो जी, गुच्छा भी लगा दिया 4x4 का। बाकी वायर वूर देखो जी, यहाँ पे सारे लॉक लुक A to Z लग रहे हैं। जिस तरीके से गाड़ी कंपनी से आती ना, उसी तरीके से फिटिंग करते हैं इसकी। ये देख लो जी, ओके। और बाकी अभी इसका गेयर हम टॉपअप कर रहे हैं इसके अंदर। गेयर हम इसका जो है रिप्लेस करेंगे, ओके। और ये इसका गेयर है जी, कराओ वाला फोरमैन चेक, इसका बाइंड बजा हुआ है, डालो वाला इसके अंदर। ये देखो जी, एक बार ये डालो, क्या नहीं हो रहा। हाँ ये देखो जी, ये नहीं कर रहा, देखो क्या बोलेंगे इस फोरमैन जी, हाँ ब्रास मेटल है ना जो उसके अंदर होता है, क्या बोलते हैं, हाँ वो बदलेगा। ये देखो जी, ये उसकी दिक्कत होती है, अगर आप गियर ऑयल चेंज नहीं ना कराते हैं तो गियर का भट्ठा भाई बैठता है। इसीलिए बोलते हैं भी गियर ऑयल जो है टाइम से चेंज कराओ। ये नहीं है भी सर्विस कराई आपने और सर्विस में काम हो गया, तो गियर ऑयल और डिफेंसर का ऑयल दोनों, इसको हम चेंज करेंगे। अब ये देखो, इसका जो लॉक होता है ना, और शाफ्ट की जो ये स्प्लाइन होते हैं, इसको अंदर घुसेड़ने का तरीका देखो भाई। अब ये लॉक लगा ना, इसको आपने इजीली, बेटा फोकस करना तूने ताकि समझ आए पब्लिक को। ये फोन मुझे मारो धक्का जरा कर। ये देखो जी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, चलो चलो एक मिनट, आए चला गया ना, यहाँ बैठ गया लॉक के अंदर। अब खींचो ला बाहर भाजी। ये देखो जी, अब बाहर नहीं आएगा ना, ये इसका बूट है, हल्की सी ग्रीस लगा के इसको बंद। और आओ भाई पीछे आ जाओ जी, ठीक है। इसी तरीके से देखो, आने दो। ये देखो एयर लॉक ना यहाँ पे, और यहाँ पे लॉक आके ना बंद हो जाएगा। दो मुझे धक्का दो थोड़ा पीछे को। अच्छा वाह, हो गया ना, ओके रिपोर्ट। अब यहाँ दिखाओ जी, यहाँ लगेगा इसका भाई सेंटर बेयरिंग। इस तरीके से भाई जीप कंपस की जो शाफ्ट है ना, प्रोपेलर शाफ्ट, वो लगती है। कन्फ्यूजन रहेगा भाई, इस वीडियो को जरूर देखना, बात भाई समझ आ जाएगी। अब इसके अंदर भाई कपलिंग जैसी लगी होती है ना, इसको थोड़ा सा हमने आगे कर देना, ये वाली। ये देखो, ये लगा था डस्ट बोर्ड, इसके अंदर गंद फंद ना जाए, ओके। ये देखो जी, कन्फ्यूजन वाली बात है फोरमैन जी, नए बंदों के लिए समझ नहीं आएगी तो इस तरीके से भाई समझ आएगी, ठीक है। चल भाई, भाई ये पड़े सारे पार्ट देख लो जी, क्लच बेयरिंग, नट, फ्लाई व्हील, क्लच सेट और कुछ सस्पेंशन के पार्ट ना गाड़ी के हमने रिप्लेस किए हैं। आवाज़ कर रही थी गाड़ी, भैया बता रहे थे, तो जब हमने चेक किया ये पार्ट ख़राब निकले। आ जाओ भी पास, आ जाओ आगे, आ जाओ। देख लो जी, गाड़ी कर दी कंप्लीट सारी, लिफ्ट सेट आ दी हमने गाड़ी, कूलेंट वूलेंट सारा चेकअप कर लिया, A to Z फिटिंग बिल्कुल 0-0 देख लो जी, ओके रिपोर्ट। अब करते हैं गाड़ी को स्टार्ट, और गाड़ी के इंजन का साउंड और जो आवाज़ आती है ना इसके अंदर, वो खड़क की, वो हमने सुननी है, वो आती है कि नहीं आती। चल बेटा कर गाड़ी स्टार्ट कर। हाँ बेटा कर गाड़ी स्टार्ट, ओके रिपोर्ट ना। गाड़ी बंद, बंद करिए, करो स्टार्ट, बंद करो, करो स्टार्ट। भाई कोई आवाज नहीं गाड़ी के अंदर, बात समझ रहे ना। बंद करो, स्टार्ट, ठीक है जी। आ जाओ एक बार अंदर चलते हैं। बेटा बाहर आइयो, बाहर आना, स्टार्ट रहने दे गाड़ी को, कोई बात नहीं। आ जाओ आ जाओ, कैमरा मैन इधर आ जाओ। गाड़ी का जो क्लच है ना बिल्कुल स्मूथ है, ये देखो जी, बिल्कुल मलाई मार के देखो जी,
बिल्कुल ना, मैं ना पंजे से दबा रहा हूँ, देखो जी, ये देखो जी। ओके, शूज़ खोलता हूँ ना मैं, ये खोल दिया मैंने, देखो जी, ये देखो जी, बिल्कुल अपने अंगूठे से दबा रहा हूँ मैं, अंगूठा। आप भी दाब के देख लेना भाई, जोर लगता कि नहीं लगता। बिल्कुल मलाई वाला क्लच हो गया। गाड़ी बंद, बिल्कुल भाई गाड़ी होगी साइलेंट। वो क्लच की आवाज़ वो भी ख़त्म, क्लच स्मूथ। गियर शिफ्टिंग देखो जी, पहला गियर लगाया ना, ये देखो जी, गाड़ी चलने को आती है। अभी लगी है हैंड ब्रेक ना, इलेक्ट्रिकल पार्किंग ब्रेक है इसमें, देखो जी, ये देखो जी। ओके, ये डाला मैंने रिवर्स गियर, बिल्कुल टक करता रिवर्स गियर पड़ गया, देखो जी। ये अब लेते हैं एक बार गाड़ी की टेस्ट ड्राइव ना। गियर सारे पड़ रहे हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा, छठा। ओके, ये हो गया रिवर्स। ओके जी, बिल्कुल ओके रिपोर्ट हो गई है। गाड़ी के एक बार टेस्ट ड्राइव लेते हैं, टेस्ट ड्राइव लेके आपको दिखाते हैं, फिर कस्टमर को देते हैं गाड़ी चलाने को, बताते हैं उनको भी इस तरीके से हमने काम किया और ये सामान गाड़ी के अंदर डाला। वो चीज़ें मैंने सारी पहले बता दी है। अब उनके दिमाग में भी था भी यार ये चीज़ें होती भी हैं, विश्वास करके आए ना, तो हमने अपने तरफ से बोला भाई हम करके देंगे। लेकिन बंदे के दिमाग में होता है यार नई चीज़ डालनी, तो उसका फ़ायदा है कि नहीं है, चले ना चले, आपके दिमाग में भी घूमी होनी ना बातें। तो अब कस्टमर से पूछते हैं भी वाकई में फ़ायदा है कि नहीं है, स्मूथ हुई गाड़ी की नहीं हुई है। ठीक है, चलो जी। गाड़ी भाई बिल्कुल स्मूथ चल रही है, कोई ऐसा शेकिंग वाला काम नहीं, जैसे हम गाड़ी को उठाते हैं ना ऐसे ऐसे दर करती है, वैसा भी नहीं है। देखो गाड़ी में एक बार रोक देता हूँ ना, ये रोकी मैंने गाड़ी, लगाया मैंने फर्स्ट गियर, है देखो जी, बिल्कुल बिल्कुल स्मूथली उठती है। गाड़ी चढ़ाई में खड़ी है, चढ़ाई में तो आपको पता ही है भाई, ठीक है, अकेला क्लच करता हूँ मैं यूज़, ये देखो जी। कोई इसके अंदर ऐसे ऐसे वाइब्रेशन होती है ना, जैसे क्लच में ऐसे ऐसे गाड़ी कांपती है, तो वैसे कोई वाइब्रेशन वगैरह नहीं है। देखो ब्रेक दबाई मैंने ना, अब चलेगा हिल सिस्टम, इसका ब्रेक छोड़ दी, ये छोड़ा मैंने क्लच, देखो जी। सर जी कोई वाइब्रेशन तो नहीं है गाड़ी में? नहीं जी, बिल्कुल सही है ना काम? एकदम सही। हाँ, तो ये डाला मैंने अब सेकंड गियर, बिल्कुल स्मूथ गियर पड़ रहे हैं गाड़ी के, कोई ठच पच वाला काम नहीं है। क्योंकि ऑलरेडी मैं 2-3 सेट डाल बैठा हूँ, तब मैं कॉन्फिडेंट हूँ भी आप भी डलवाते हैं। पहले मैंने वीडियो नहीं बनाया, अब वीडियो बनाया, क्योंकि रिज़ल्ट अच्छा निकला तब वीडियो। अगर रिज़ल्ट में कमी है तो हम किसी को सजेशन कैसे करें भाई, गलत चीज़ की सजेशन किसी को करके फ़ायदा कुछ नहीं है। ठीक है, तो गाड़ी हो गई अपनी ओके रिपोर्ट जिसको बोलते हैं ना। पिकअप उकअप तो गाड़ी का ज़बरदस्त है ही है भाई, बोलने की बात नहीं है, भागती भुगती ज़बरदस्त ही गाड़ी है, तो ऐसी कमी बेसी कोई नहीं इसमें। ये देखो जी, हाई स्पीड में भी गियर शिफ्टिंग बढ़िया बिल्कुल। ये देखो जी, दिखाओ दिखाओ आगे दिखाओ सर, दोनों चला, क्या बात है। ये देखो जी, गाड़ी की भाई बात ही अलग है, लेकिन सामान थोड़ा महंगा है। अब गाड़ी ख़तरनाक है ना, तो सामान तो महंगा होएगा ही भाई, ये बात है। पिकअप ज़बरदस्त हुआ है गाड़ी का। ये देखो जी, फोर्थ गियर लगा हुआ है, गाड़ी बढ़िया करके लग गया थर्ड गियर, होगी गाड़ी भाई मियाँ मियाँ। यह देखो जी, तो गाड़ी बिल्कुल ऑल डन है, कोई कमी पेशी नहीं है। जो मेरे को लगा मैंने हर एक चीज़ आपको मेरे को लगता है मैंने बता दी है, कोई कमी पेशी मैंने छोड़ी नहीं है। फिटमेंट ओके, A to Z ओके। ठीक है, तो मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, कोई और चीज़ पकड़ते हैं, फिर वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। कमी तो हम अपनी तरफ से नहीं छोड़ेंगे, आपकी तरफ से कमी भाई लाइक शेयर और सब्सक्राइब इसकी कमी है, उसको दबा के करें। ठीक है, काफ़ी मेहनत होती है भाई एक वीडियो बनाने के चक्कर में ना, मतलब काम करने को इतना टाइम लगता है जितना वीडियो बनाने को लगता है। तो भाई रिक्वेस्ट है दिल से, लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और आगे से आगे वीडियो को फैलाएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत। भैया अब क्लच का रिस्पॉन्स कैसा चलाने में गाड़ी, और आवाज़ वो कुछ? अब तो बहुत अच्छा हो गया। हाँ। काम करने के बाद जैसे पहले हमने आपसे डिस्कस किया था तो तब उसमें काफ़ी ज़्यादा
जैसे आवाज़ें भी आ रही थी तो स्टार्टिंग में प्रॉब्लम भी आ रही थी जैसे, ठीक है। तो फिर अब जैसे रिजॉल्व किया तो अब काफ़ी अच्छा चल रहा है। अब तो आपको भरोसा हो गया, जो मैंने चीज़ें बताई भी वाकई में है सही है। हाँ नहीं नहीं, उस एक्सपीरियंस के हिसाब से जब हमने सुना और देखा, अब चला के किया तो काफ़ी अच्छा हुआ, मतलब कि अब बहुत हम अच्छा हुआ। रिकमेंड कर सकते हैं अभी, हाँ। और बंदे जो बंदे इस तरीके से फंसे हैं वो भी ये हाँ, चीज़ वो करा आके सकते करवा हैं। के रिजॉल्व अपनी प्रॉब्लम को यहाँ करवा सकते हैं। हाँ, भैया ने भी गाड़ी चलाई, कोई इश्यू तो नहीं है ना? हाँ भाई बढ़िया, बिल्कुल स्मूथ हो गया गाड़ी। ठीक है, ओके भाई। ओके, थैंक यू सर आपका।